हेलो चंचला जी, प्लीज पिक अप द कॉल। चंचला जी, आपका फोन आया है, सो कृपया करके फोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आपके चाहने वाले आपको कब से कॉल कर रहे हैं, आप कहाँ पर बिजी हो। चंचला जी, आपके चाहने वाले आपसे बात करना चाहते हैं, इसलिए आपको कॉल कर रहे हैं। सो हल्का सा समय निकालें और बात कर लीजिए, वरना फोन कट जाएगा। चंचला जी, कृपया 1 मिनट का समय निकालें, किसी को आपसे अर्जेंट बात करना है। सो कृपया करके फ़ोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए।